पहली बार आँख खुली और मैंने दुनिया में आते ही जो चेहरा देखा होगा वो किसी और का नहीं, मेरी खूबसूरत माँ ही का होगा। बात ये उन दिनों की है जब मेरे आने से खुश तो सभी होंगे, लेकिन जो खुशी के आंसू रो रही होगी वो मेरी माँ ही होगी। मैं तो अनजान थी इस दुनिया से, वो माँ ही तो थी जिसने रूबरू कराया होगा मुझे दुनिया से। मैं तो बस सबसे बेखबर होकर लेटी रहती थी, वो माँ ही तो थी जो मुझसे गुफ्तगू किया करती थी। मुझे नहीं पता कैसे, पर वो मेरी बेजुबानी भी समझ लिया करती थी। मुझे चलना सिखाने वाली मेरी माँ ही तो है, वो आज तक मुझे ज़िंदगी में कैसे आगे चलते रहना है सिखा रही है। मेरी ज़िंदगी के किसी मोड़ पर, लड़खड़ाने पर जो सबसे पहले सहारा देती है वो माँ ही तो है। हमारी हर चोट पर मरहम लगाने वाली माँ ही तो है। पापा के गुस्से से बचाने वाली भी तो माँ ही होती है। हमारे हर दर्द को सुनने वाली और हमारी खुशियों में हमारी नज़र उतारने वाली माँ ही तो है। रातों की नींद, दिन का चैन, सब कुछ भूल कर जो सिर्फ हम में लगी रहती है वो माँ ही तो है। लेकिन अफसोस, आज हम किस मुकाम पे खड़े हैं। हमने अपनी ज़िंदगी के अनमोल और मासूमियत से भरे लम्हे गुजारे जिसके साथ वो माँ ही हमें बड़े होकर खलने लगती है, और जिसने हमें सहारा दिया जब जबकि हम मजबूर थे, मोहताज थे। आज जब उनको हमारे सहारे की ज़रूरत है तो हम पीछे हट जाते हैं। ऊपर वाले ने भी क्या कीमती हस्ती बनाई है और फिर ढेर सारा प्यार और ममता भरकर इस अनमोल हस्ती को माँ का नाम दे दिया। हाँ, ये सच है कि हमारी नादानियाँ और हमारा बचपना उस भोली सी माँ को समझ ही नहीं पाता। लेकिन कहते हैं ना कि जिसके पास जो चीज़ ना हो उसे ही उसकी कीमत पता होती है। बस वैसे ही बिन माँ के बच्चे ही समझ पाते हैं कि आखिर माँ क्या होती है। मैं एक सवाल करना चाहूँगी उन लोगों से जो अपनी माँ को छोड़ देते हैं। कैसे तुम भूल जाते हो उसकी उस मुस्कान को जिसकी वजह तुम ही तो हो। कैसे तुम भूल जाते हो उसकी गोद की गर्मी को जिस गोद में तुम पले बड़े हो। क्यों तुम्हारी आंखों पर पर्दा पड़ जाता है और तुम अपनी ही माँ को पहचानने से मुकर जाते हो। कैसे तुम्हारा दिल पत्थर हो जाता है उस ममता भरे कोमल से दिल के लिए। तुम एक बार सारे गिले शिकवे मिटाकर अपने बचपन की उन पुरानी गलियों से तो गुजर के देखो, तुम्हें माँ की अहमियत का एहसास हो जाएगा और उसके प्यार के एहसास जाग के तुम में फिर एक बार वही पुराना बचपन सिमट कर आएगा। थैंक यू।